क्या आप शहर की भाग दौड़ से थक गए हैं? कुदरत में कदम रखिए और घर जैसा महसूस कीजिए। कुदरत का अपना एक तरीका है हम सबका स्वागत करने का, जैसे कोई प्यार से गले लगा रहा हो। पत्तों की सरसराहट, चिड़ियों की चहचहाहट, हल्की सी ठंडी हवा, ऐसा लगता है जैसे कुदरत कह रही है, घर में आपका स्वागत है। हर पेड़, हर फूल की अपनी कहानी है, शांति की कहानी, सुकून की कहानी। इन्हीं पलों में हम खुद को पाते हैं, हमें घर जैसा लगता है। तो एक गहरी सांस लीजिए और कुदरत की खूबसूरती से अपनी आत्मा को भर दीजिए। चाहे पार्क में टहलना हो या पहाड़ों पर चढ़ाई करना हो, कुदरत हमें घर जैसा एहसास दिला ही देती है। तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।